वेलकम बैक टू माई अनदर ब्लॉग। कैसे हैं आप सब? अभी मॉर्निंग में मैं उठा हूँ, अब ऊपर जाऊँगा, देखूँगा बारिश बहुत तेज हो रही है। मौसम भी बहुत बेहतरीन वाला है। मैं आपको इधर से दिखाता हूँ, मौसम बहुत अच्छा हो रहा है। किचन में से बाहर का मौसम दिखाता हूँ, बट बाहर रिव्यू आएगा अभी। ये देखिए, मौसम बहुत लजीज है। मौसम वाकई में बहुत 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 ज़्यादा अच्छा है। चलो ऊपर चलते हैं, पहले सब कुछ नज़ारे देखेंगे। तो अब इस बिस्तर की तरफ हम सब कुछ समेटेंगे, उससे पहले हम ऊपर जाएंगे। सबसे व्यू देखना है यार, व्यू अपन को व्यू देखना। मौसम बेहतरीन है, बारिश इतनी तेज हो रही है, इतनी तेज बारिश, वाओ यार, सो सुपर। एक पूरा देख चुका हूँ ऊपर से नीचे तक का, लेकिन जो आता है मजा आ गया। आज मौसम ट्यूसडे था, ट्यूसडे पे मोस्टली मेरी छुट्टी रहती है, तो छुट्टी के दिन मैं आज घर पे था, तो मैंने सोचा क्यों ना आज मैं ब्लॉग ही बना डालूं। ब्लॉग तो मैंने बना लिया और नहा भी मैं लिया। मॉर्निंग में वैसे मेरा मन नहीं कर रहा था, मैं सोच रहा था, मम्मी से मैंने बोला मम्मी मैं लेट ना आऊंगा। मम्मी कह रही क्यों, कहाँ जाना है तेरे को जो लेट ना आएगा? तो मैंने कहा मम्मी कहीं नहीं जाना, बस इसलिए तो लेट ना आऊंगा। लेकिन एक बात है, लेट नहाने का बहुत ज्यादा होता है यार, क्या मजा आ रहा है यार बारिश में नहाने में, बहुत ज्यादा। ये समझ लो, बट जो है यही कहूँगा कि पेड़ जितना हो उतना लगाना चाहिए, पॉल्यूशन वगैरह से बचा जाएगा। और भी बहुत सारी चीजें होती हैं जिससे बीमारी वगैरह, इन सब से भी बच सकते हो आप। कोरोना आया था, कोरोना भी आके चला गया, बट ये है कि यदि आप अगर कुछ कर रहे हैं तो पेड़ पौधे लगाएं ज्यादा से ज्यादा। मैं इतना ही आप लोगों से आग्रह करूंगा, और कोई बात नहीं है। बाकी मौसम बहुत अच्छा है, मौसम का आप भी रुत उड़ाइए, हम तो उठा ही रहे हैं। हम बहुत ज्यादा कुछ काम करते हैं। मैं सो गया था, थोड़ा सा नींद आ गई थी, छुट्टी का दिन था, तो मैंने कहा रेस्ट करते हैं। रेस्ट मैंने किया, मैं सो गया था। क्या करते हैं, बाइक निकाल ली है मैंने, बाइक निकाल के अपनी घूमने जाएंगे, ठीक है? तलीला होटल वैसे, ठीक है, तलीला होटल मैं जा रहा हूँ घूमने के लिए बाइक पे, ठीक है? तो गाइस लगे रहे, वीडियो को आगे तक देखें और सब्सक्राइब जरूर कर दे चैनल पर मेरे। ये अपना लीला, यहाँ का व्यू। ये घोड़ी क्यों खड़ी हुई है यार, किसकी शादी में आया है भाई? पता नहीं भाई, जो भी है बट सही है, व्यू अच्छा है। ये भाई मैं लीला होटल आया था, तो लीला होटल के आसपास मैं खड़ा हुआ हूँ। दोस्त अभी आए नहीं है, दोस्त को आने में टाइम लगेगा। उसने बोला तू वेट कर, मैं आ रहा हूँ। आ जाएगा, कोई बात नहीं। बाकी व्यू काफी अच्छा है, देख लो। ये वही रोड है अपना कड़कड़ुमा वाला। मैं आया था घूमने, क्या टाइम तो लगेगा उनको। बट दोस्तों, जैसे कि अभी मैंने वीडियो OTT देख रहा था, सीजन 3 लव कटारिया को टास्क जो मिला था, सीक्रेट टास्क जिसे हम कह सकते हैं, सीक्रेट टास्क बाहर वाले का टास्क मिला, जिसमें उसने अपने दोस्त को शेयर कर दिया, मैं ही हूँ। जिसमें बिग बॉस ने अलर्ट भी करा था कि ये चीज बतानी नहीं है, उसने बता दी। बट कोई बात नहीं, जो उसे सजा मिली उसने पूरी करी। पूरी रात भर वो परेशान रहा, से मेरे ख्याल से हथकड़ी में बिग बॉस ने डाल दिया था। बट कोई बात नहीं, जो होता है अच्छे के लिए होता है। उसने टास्क पूरा करा, बहुत बढ़िया है, उसे अप्रिशिएट कर सकते हैं हम। विशाल शिवानी ने भी चक्की वाला जो टास्क किया वो बहुत बढ़िया बेहतरीन तरीके से करा था। शिवानी ऑल द बेस्ट। कटारिया भी काफी अच्छा है, जो कर रहा है बढ़िया है, लगे रहो।
बहुत ज़्यादा यार यार